आज हम चिकन कॉर्न सूप बनाएंगे। सर्दियों के मौसम में ये सूप जो है अच्छे फ़ायदेमंद है। चलिए हम इसे बनाएंगे। हमें इसमें बनाने के लिए थोड़ी वेजिटेबल्स चाहिए। मैंने लिया 50 ग्राम चिकन, अदरक, लहसुन, कैरेट, बीन्स क्रश करे हुई है, कॉर्न और थोड़ी सी कॉर्न और हरे धनिया पत्ता। मैंने चिकन को बॉईल कर लेना है। इसमें एक पैन लेके 1 गिलास पानी में हमारे जो चिकन पीसेस है वो डाल के अच्छे से बॉईल कर लेना है। इसमें 1 टेबलस्पून सॉल्ट ऐड कर लेके अच्छे से हमारा चिकन के पीसेस जो है अच्छे से बॉईल कर लेना है। हमारे चिकन पीसेस अच्छे से बॉईल हो गए। अब हम इसमें पीसेस को अलग प्लेट में काट लेंगे और ये पानी को हमें सूप में ऐड करेंगे चिकन स्टॉक के जैसा। अब हम वेजिटेबल्स को थोड़ी सी फ्राई कर लेंगे। मैंने 2 टेबलस्पून बटर ऐड किया और इसमें बारीक कटी हुई अदरक लहसुन डाल के 2 मिनट तक अच्छे से सॉट कर लेना है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई 1 टेबलस्पून प्याज डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना। इसके बाद हमारे जो चॉप करी हुई वेजिटेबल्स है, गाजर, बीन्स, इन वेजिटेबल्स को डाल को 3-4 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब हम इसमें थोड़ी सी कॉर्न ऐड करेंगे। 1 मिनट तक सॉट करने के बाद
हमें जो बॉईल करी हुई चिकन पीसेस है उसे अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में कर लेना है। उसे भी डाल के 2 मिनट तक अच्छे से सॉट कर लेंगे। देखिए मैंने चिकन पीसेस किस कर लिया और दाल लेके 2 मिनट तक अच्छे से सॉट कर लेंगे। और इसके बाद क्रश करी हुई तो कॉर्न है उसे भी ऐड कर लेंगे। और इसमें हमारे जो चिकन पीसेस को बॉईल करे हुए जो पानी है वो पानी को ऐड करेंगे। अब हम इसमें हाफ़ लीटर पानी डाल के 10 मिनट तक अच्छे से हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून बारीक कटी हुई हरी मिर्च या ग्रीन सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा सूप है अच्छे से बॉईल हो गया। अब हम इसमें थिकनेस के लिए ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर में 2 टेबलस्पून पानी ऐड करके वाटरी कंसिस्टेंसी में इसमें मिला लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून पेपर ऐड कर लेंगे, ब्लैक पेपर पाउडर। अब हम इसमें थोड़ी सी हरा धनिया पत्ता और स्प्रिंग अनियंस है तो वो भी ऐड कर सकते हैं।
अब हम इसमें 1 टेबलस्पून नमक ऐड कर लिया। नमक और पेपर आपके स्वाद के अनुसार ऐड कर लीजिए। अब हम हमारा चिकन कॉर्न सूप बनकर तैयार है। अब हम इसमें आप विनेगर भी ऐड कर सकते हैं, वो ऑप्शनल है। देखिए हमारा क्लियर सूप बनकर रेडी हो गया है, चिकन कॉर्न क्लियर सूप। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।